कर दी है नागपुर और सोलापुर के लिए 10 भैंसे। और ये भाई साहब हैदराबाद से आए हुए हैं, खरीदी भी चालू है। राज डेयरी फार्म से लोड कर दिए 10 भैंसे नागपुर और सोलापुर के लिए। कल 10 भैंस लोड करेंगे अहमदाबाद के लिए। ये भाई साहब हैदराबाद से आए, इनका खरीदी अभी चालू है।